कारगिलनामा, लद्दाख की हालात हाजिरा की सच्ची तर्जुमानी। उठाना चाहे उठाए। फारूक अब्दुल्ला को इसका डर नहीं है, इंडियन गठबंधन को इसका डर नहीं है। हम लोग मजबूत हैं और इंडिया गठबंधन जो है वो मजबूत है, उसको कोई तोड़ नहीं सकता। वही पूछ रहा हूँ सर, सरकार जो है वो इंदिरा गांधी को लेकर कह रही है कि जो कश्ती आइलैंड था वो श्रीलंका को दे दिया। सर, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा है कि श्रीलंका को आइलैंड दे दिया है। श्रीलंका को आइलैंड दे दिया कांग्रेस ने, प्राइम मिनिस्टर का कहना है। क्या कहना है सर, एक आइलैंड जो श्रीलंका के साथ था वो कांग्रेस ने श्रीलंका को दे दिया, उस पे एक रो हो गया है। चीन के पास कितनी जमीन है उसके बारे में क्यों नहीं बात करते? चीन हमारे जमीन खा गया है, हजारों किलोमीटर खा गया है, उसके बारे में क्यों नहीं बात करते? हमने कोशिश की पार्लियामेंट में इसको उठाने की, कोई जवाब नहीं दिया। उसका जवाब दे सर इस इशू आज 18-19 मुलाकातें हुई हैं चीन और हिंदुस्तान के बारे में, है क्या नतीजा निकला? चीन आगे चलता जा रहा है, बल्कि आज तो उन्होंने अरुणाचल प्रदेश के वो नाम भी लिए हैं जो वो कहते हैं कि हमारा हिस्सा है। उसके बारे में क्यों नहीं वो शोर करते हैं? तो लगता है ये पॉलिटिकल है जो श्रीलंका की बात हो रही है। श्रीलंका को छोड़ दीजिए, हमारी जमीन की बात करिए, लद्दाख की जमीन की बात करिए। सर आज आप आए सर, बात ही कराएगा।